स्प्लिट इनो का पेस्टल में पेयर ले लिया माशाल्लाह, बहुत ही प्यारा है। और ये है जी फीमेल जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये है मेल। ये दो एक पेयर है माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त आउट क्लास का पेयर है, मुझे तो बहुत पसंद है। दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना है। और ये फार्म भी खाला पड़ा हुआ है, ये भी खाले पड़ा हुआ है, लेकिन इनके भी कुछ लेके आएंगे। फिलहाल ये जो पेयर लेके आए हैं ये बहुत ही फ़नी और क्यूट पेयर है। आपने अपनी कमेंट बॉक्स में राय ज़रूर देने कि आपको ये वाला पेयर कैसा लगा है। मेरा सबसे प्यारा और खूबसूरत और मेरा फेवरेट बर्ड्स है ये लव बर्ड्स, जो कि मैं पेस्टल के अंदर पेयर लेके आऊँ माशाल्लाह। दोस्तों बहुत सारे पैसे लगे आपके भाई के, लेकिन आपने कमेंट में ये बताने है कि ये पेयर आपको कैसा लगा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? ठीक ठाक हो? आप सोच रहे हो कि भाई ने रुमाल किस लिए रख रखा है? ये मुंह साफ़ करने के रख रखा है। गर्मी बहुत है, छत के ऊपर बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो मैं अपने बर्ड्स को देखने के लिए आया हूँ। तो यार फिर रुमाल की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि पसीना बहुत ज़्यादा होता है। फिर ज़ाहिर बात है अपनी केयर पर करनी पड़ती है और परिंदों की केयर करनी पड़ती है और देखना पड़ता है कि इनको किस चीज़ की कमी है। तो फाइनली हम छत के ऊपर आए हैं, तो सबसे पहले पौधों को पानी देते हैं और फिर चीज़ का पानी चेंज करते हैं और शावर नीचे से लेके आते हैं, इन्हें नहलाते हैं। क्योंकि गर्मी आज बहुत ज़्यादा, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, कूलर वगैरह ख़राब हो के वो पड़ा हुआ है जनाब ज़्यादा, तो उसकी सप्लाई नहीं है, इसकी वजह से नहीं चल रहा। वो सप्लाई भी लेते हैं यार, अब गर्मी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं क्योंकि गर्मी है ना। सूरज की रुख इधर है, सिर्फ आधे घंटे की देर है, आधे घंटे में जिस तरह ही धूप ख़त्म हो जाएगी, सूरज जो मतलब कि ढल जाएगा, छाएँ जब आ जाएगी तो फिर चीज़ के लिए और अपने लवर्स के लिए, ताकि उनको आसानी हो जाएगी। फिर कपड़ा उतार दूंगा, फिर खुशी खुशी फील करेंगे। दोस्तों मेरे पास माशाल्लाह से 5 पीस हैं लवर्स के अंदर, इनमें से एक बेबी है जो कि माशाल्लाह बड़ा हो गया, ब्रीड के काबिल हो गया। इसमें से एक बेबी निकालूंगा आज और नीचे लेके जाऊँगा और चेक करूँगा कि वो मेल है या फीमेल है। वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा, मेल या फीमेल है वो आपको बताऊँगा इंशाल्लाह। उसके लिए लेके आऊँगा पार्टनर। और ये जो मेरे दो बैठे हैं रानी और बबलू, तो ये भी माशाल्लाह पेयर फुल तैयार है। इनके लिए साटा बनाते हैं, ये भी अंडे बच्चे इनके भी निकलवाते हैं और पौधों को पानी वगैरह भी देती हैं। और फिर चीज़ मेरे बार बार नीचे आ जाती है, क्योंकि पानी की प्यास उन्हें बहुत लगती है ना, गर्मी है तो बार बार नीचे आ जाती है, तो इसलिए मैं इन्हें डिस्टर्ब मत करता हूँ। और मुझे भी देख सकते हैं आपके बहुत पसीना पसीना आया दोस्तों। जितनी मर्जी गर्मी सर्दियों में आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, आपको अच्छी अच्छी वीडियो पेश करता हूँ। आपका हक बनता है एक लाइक और व्यूज़ देने के लिए। बाकी अल्लाह पाक करम करेगा, सपोर्ट करें इंशाल्लाह, हम भी आपकी करेंगे। और जो भी नए भाई शौकीन है मुझसे रब्ता कर सकती है किस चीज़ के कौन से बर्ड्स रखने हैं, तो इंशाल्लाह वो भी मैं आपको बता दूंगा। क्योंकि मेरे पास इसलिए काम है, ज़िंदगी में हर बंदे की मसरूफियत होती है कि इस मसरूफियत की वजह से दोस्तों में बर्ड नहीं रख पाए। इंशाल्लाह आज से और अभी से बर्ड रखने मैंने स्टार्ट कर दिए, जैसे कि मैंने आज आपको दिखाया कि मैंने आज एक नया पेयर ले लिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आते आते आपको अच्छी वीडियो पेश करूँ, कि मुझे भी पता है कि ऑडियंस मेरे भाई जो देखने वाले हैं वो कहते हैं यार नई नई वीडियो हो, नए व्लॉग हो, अच्छी चीज़ पेश करें हमारे सामने। तो इंशाल्लाह जिस तरह मेरे से होगा इंशाल्लाह ज़रूर नए नए वैरायटी और अच्छे अच्छे बर्ड्स आपके सामने पेश करेंगे। फिलहाल जो मैंने आपको दिखाए हैं वो कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर देना। दोस्तों इधर 3 बेबी आए पड़े हैं, बाकी सब में बेबी आए गए हैं माशाल्लाह फिन चीज़ के, वो भी आपको दिखाऊंगा। अभी गर्मी में बहुत ज़्यादा है, गर्मी बहुत टेम्परेचर आई है जिसकी वजह से खड़ा नहीं हो पड़ा और अपने बर्ड्स को भी डिस्टर्ब करते, क्योंकि उन्होंने भी चूज बाहर निकल नीचे पानी पीने के लिए आएंगे, तो उन्हें डिस्टर्ब मत नहीं करते। तो ये यार 4-5 मटके पड़े हुए थे हांडियाँ, तो एक मेरे सुबह नीचे गिर के टूट गई, तो यार बस क्या कर सकते हैं। मैंने थोड़ा सा पीछे किया था, इधर पड़ा हुआ था, तो फिर ये टूट गई। तो यार गर्मी बहुत है, देख किस तरह मुझे पसीना आया हुआ है। तो यार ये लकड़ी वगैरह ली थी हमने सेट करने के लिए ऊपर छाती वगैरह के, तो अभी करेंगे, देखें बेहतर क्या होता है। कि ये बच्चे ने बाहर उठा के नीचे फेंक दिया, इधर उठा के रख दिया, तो उसकी वजह से ना मैंने इसको जब पीछे किया तो ये नीचे हांडी मेरे टूट गई। बाकी अल्लाह खैर करेगा। फिर चीज़ की खुराक भी ख़त्म हो पड़ी, शॉप पे जाते हैं खुराक भी लेके आए। मेरे हमसाय ने कबूतर उड़ा इतनी गर्मी में यार, बस क्या कहे, कबूतरबाजों का भी इनकी अपनी एक रूल होता है, अपनी एक होती कि किसी को अब क्या कह सकता है बंदा। तो माशाल्लाह लवर्स एंड फिंचीज़ एंड मेरे मोटू और पतलू जिसे कहते हैं रानी बबलू, सॉरी, तो ये भी खुशी खुशी बैठे हैं, डिस्टर्ब इन्हें नहीं करते हैं। गर्मी बहुत है, इंशाल्लाह शाम को मिलेंगे। अभी के लिए इजाज़त दें दोस्तों। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगे ना तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही बेल आइकन को प्रेस दोस्तों में आगे शेयर कर दें। कमेंट बॉक्स में अपनी राय ये ज़रूर देना कि हम कौन से बर्ड रखें और कौन से बर्ड रखें, ताकि आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बना के पेश कर सकें। लव बर्ड्स बाय बाय, फिंचीज़ बाय बाय, चलते हैं यार। ये इसका भी कुछ करते हैं और पंखे कुछ करते हैं, गर्मी का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, मेरे बस डिस्टर्ब होते हैं। ये पौधे वगैरह पर हैं, इनको भी पानी देते हैं, ये भी माशाल्लाह बड़े बड़े हो रहे हैं।